हाय दोस्तों, मेरा नाम है विशेष दिमाग और आज हम आपको बताने वाले हैं हाउ टू रिपेयर कमोड। और आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ ये कमोड का प्लस नहीं हो रहा है, पानी नहीं आ रहा है। तो आज हम इसको रिपेयर करके बताने वाले हैं। पहले हम इसकी कैप निकालते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ कि इसकी जो स्टिक है वो निकल गई है। इस स्टिक को दो कोने हैं, जो बड़ा वाला है वो प्लस की तरफ आएगा और जो छोटा वाला है वो यहाँ आएगा। ये आप देख सकते हैं। इसको मैंने ऊपर किया तो वो पानी जाएगा नीचे, ये देखो। अब इसमें क्या होता है, हम जब इधर प्लस करते हैं वो ऐसा ऊपर होता है, वो देखो पानी निकल गया। तो अब हम इसको फिट करेंगे। देखिए, ये इसको इस होल में डालना है, उसके बाद प्लस निकाल देना है, फिर बाद में इस प्लस को मिटा देना है। अब आप देखिए, अब प्लस हो रहा है। तो आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए या सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।